5 days, right? You have a various session with many experts related to this field, AI and robotics, right? So today, I shall be talking about innovation. Not innovation. I shall be talking about grassroots innovation. And is it okay if I will, you know, deliver my talk in Hindi and English both? Yes, sir. If you all are comfortable with it. Thank you so much. Right. So, before I initiate, I would like to ask some silly question. Right. These days, you know, everywhere, you know, you are... hearing about innovation. Everyone is talking about innovation. It is the other thing that very few are walking for the innovation and many are talking for the innovation, right? But earlier there was a word called invention. Discovery was also there, right? Then science, technology, So, matlab, dimag to aisa kharab rakha hota hai ki पूरे वर्ल्ड की बॉम्बार्डिंग होती रहती है, क्या हम लोग इनोवेशन करें, क्या प्रोडक्ट डेवलपमेंट करें। आज गाओ तो मार्केट में फिर एक नया शब्द है ना, इनोवेशन वाज कॉइन्ड बाय पीटर जोसेफ, सम आई एम नॉट गेटिंग हिज नेम एग्जैक्टली, इट इज मेंशन इन वन बुक, जोसेफ सम पीटर, राइट। सो कैन यू टेल मी द डिफरेंस बिटवीन इन्वेंशन एंड इनोवेशन? Anyone, how innovation and invention is related, or what is the difference between innovation and invention? Anyone? So innovation means actually already something is there, we are just changing somewhat, modifying it. Okay, that is a unique, I mean, an invention is complete, I mean the development, everything is complete, a new ideas, we are just... So more or less you are quite close to that term, very true. See, when we talk about invention, we talk about, you know, developing new product, new process or a new solution. But if the process is practical, if the process is feasible, or if the process is scientifically viable, beneficial, then it, or valuable, then it comes under innovation category. And this is the reason why we are talking about the innovation today. Because, you know, the market is growing very fast and we have to... If you have to acquaint with the market, then you have to work with the innovation. देखो, आज ऐसा दौर आ गया ना, एक वर्ड होता है इंग्लिश का, दो वर्ड होते हैं, एक स्ट्रगलर होता है, ठीक है, वी मीन स्ट्रगलिंग, बट क्या आज के समय में स्ट्रगलर के लिए जगह है? बहुत मुश्किल है, हमें हसलर होना पड़ेगा. If you want to achieve something, you have to be a hustler. You know the hustler? What is the meaning of hustler? किसी के पीछे पड़ जाना. Hustler बोले तो perseverance का भी उसमें वो कहता हूँ मैं, patience भी कहता हूँ और passion भी कहता हूँ. Passion, लेकिन पड़ जाना है. To achieve something, perseverance भी कहता हूँ मैं. फॉलो अप नहीं करोगे, मैं सर ने बताया जैसे मेरा इंट्रोडक्शन, मैं गवर्नमेंट सेक्टर में काम करता हूँ और मुझे पता है कि क्या इस सिचुएशन है. गवर्नमेंट सेक्टर में जब काम करते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय का एक बड़ा वो होता है, पर सुवेंस नहीं होते हैं हम लोग. चल रहा है, चलने दो ना, पगार आ रही है महीने की, क्या करते हैं. बट ऐसा नहीं है. इफ यू हैव टू ब्रिंग द चेंज, यू हैव टू बी हसलर. And this is the reason, you know, I have spoken about this innovation, right? पर मैंने एक और वर्ड बोला था आपको, grassroots innovation, right? And why I'm talking about this grassroots innovation, and today my topic is on intersection of grassroots innovations with AI robotics, or AI and robotics, AI and robotics, AI robotics. I'm using three terms, you can say, right? So can you tell me the definition of grassroots innovations? So
grassroots innovation means, sir, whatever innovation we are bringing at the, I mean, the at the basic ground level, sir. Very true. See, there are two approach. One is a top-down approach and one is a bottom-up approach. If you will consider, if you will talk about grassroots innovation, it's a bottom-up approach, right? But in India, mein grassroots innovations, ko pata hai kya kaha jata hai? Jugaad. Have you heard of the word jugaad? Aap newspaper mein padho, koi agar aise meri awaaz thodi tej hai, you know, mic ki bhi aa rahi hai na awaaz? Aa rahi sir, aa rahi. तो जब आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हो ना तो ऐसे कहते हैं कि एक गांव के किसान ने एक जुगाड़ बना दिया, राइट? जुगाड़ इज अ स्लैंग फॉर दैट इनोवेशन, इनोवेशन इज व्हिच हैज बीन डेवलप्ड बाय दैट फार्मर और अ मैकेनिक्स और अ दैट ग्रासरूट्स पीपल. सो यू आर अब्यूजिंग हिम बाय सेइंग ही हैज डेवलप्ड जुगाड़. आई एम जस्ट telling the difference between jugaad and the grassroots innovations or innovations. आपके घर में जब plug टूट जाता है तो क्या करते हो आप लोग? What do you do basically? उसका वो चक्कर टूट जाएगा तो क्या करोगे आप अभी temporarily? Which what sir, you will do? You will put something. Your block. Right? Solid block. That is a temporary solution, right? वो घर में जब प्लग टूट जाता है तो दो माचिस की तिल्ली लेते हैं और उसको उसके अंदर घुसेड़ते हैं. That's what we do. देखो मैं जो बात करूंगा ना बहुत ही सिंपल बात करूंगा जो सबको पता होगा बट मैं केवल डिस्कवर करूंगा, राइट? अगर हम सेशन कर रहे हैं इनोवेशन पे तो डिस्कवरी भी बहुत जरूरी है. डिस्कवरी, इनोवेशन और इन्वेंशन, इसके बीच में भी एक डिफरेंस है. यू ऑल आर अवेयर. आप लोग देखो मैं मैनेजमेंट का बंदा हूँ, आप लोग सब टेक्निकल हो तो आपको ज्यादा पता होगा बहुत सारी चीजें मेरे से, है ना? डिस्कवरी तो पता ही है आप लोगों को, है ना? डिस्कवरी वो है कि जो है और उसको बस एक्सपोज करना, राइट? जो दुनिया के सामने लेकर आ गया. पीएचडी में रिसर्च जब करते हो तो वही करते हो ना, सिस्टमेटिक रिसर्च करते हैं, सिस्टमेटिक स्टडी करते हैं ऑफ नेचुरल एनवायरनमेंट, राइट? उसमें भी टाइप है अलग अलग रिसर्च के. कोई एम्पेरिकल रिसर्च करता है, कोई एक्सप्लोरेटरी रिसर्च करता है, है ना? तो बहुत सारे टाइप है, राइट? डिस्क्रिप्टिव रिसर्च करते हैं कोई, तो बहुत सारे टाइप है रिसर्च के, उस पर मैं नहीं जा रहा हूँ. बट मैं बात कर रहा हूँ इनोवेशन की, मैं बात कर रहा हूँ ग्रास रूट्स इनोवेशन की, राइट? तो जैसा कि इन्होंने बताया कि ग्रास रूट्स इनोवेशन, द इनोवेशन विच अराइज, मतलब जो प्रॉब्लम्स जो है जो ग्रासरूट्स लेवल पे है, जो डे टू डे रियल लाइफ में है, वैसे प्रॉब्लम्स को जो गांव में, आज भारत में लगभग गांव की संख्या 6 लाख है, मोर देन 6 लाख, राइट? मैं क्यों बात कर रहा हूं ये सब, सब एक साथ रिलेट हो जाएगा अभी आप देख रहे. तो ये हमारा जब हम यहाँ पढ़ाई कर रहे हैं एक हायर एजुकेशन टेक्निकल इंस्टीट्यूट में, वन ऑफ द लीडिंग इंस्टीट्यूट ऑफ द कंट्री में, तो ये हमारा दायित्व बनता है कि अगर हम कुछ अपने लर्निंग को हमेशा ह्यूमैनिटी से कनेक्ट करना सीखो. मैं बता रहा हूं मेरे बहुत कम रिसर्च पेपर है, फ्रैंकली स्पीकिंग इतना दुखता होंगे, बट मैंने अपने 12 सालों में इतने ज्यादा ग्राउंड पे काम किया, मैंने बहुत जगह घूमा, चाहे छत्तीसगढ़ के मैं पूरे बस्तर नक्सल एरिया जितने हैं, चाहे सुकमा हो, चाहे बस्तर हो, चाहे नारायणपुर हो, चाहे दंतेवाड़ा हो, मैं वहां पे जाता हूँ अभी भी और वहां से क्रिएटिविटी ढूंढ के लाता हूँ या वहां पे ग्रासरूट्स इनोवेशंस को डिफ्यूज करता हूँ, डिसेमिनेट करता हूँ और लोगों के लाइफ में कुछ चेंजेस लाने का ट्राई करता हूँ. चाहे मैं दुमका में जाऊँ, वहां भी ग्रासरूट्स इनोवेशंस में कुछ बदलाव, कुछ लाने का प्रयास करता हूँ, उनके लाइवलीहुड को जनरेट करने का प्रयास करता हूँ. तो ये सब मेरा क्षेत्र है. ज्यादातर मैं एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में काम करता हूँ, बट मैं बात कर रहा था ग्रासरूट्स इनोवेशन की. व्हाई दिस सेशन इज इंपॉर्टेंट, आई एम टेलिंग यू. हैव यू हर्ड अबाउट ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग? इंडिया का भी क्या रैंक है? एनीवन विदाउट सीइंग द गूगल एनीवेयर्स? बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा आप लोगों को. इंडिया का भी रैंक बता सकते हो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग में? सी, दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू ना, एवरीवन टॉक फॉर इनोवेशन बट वेरी फ्यू वर्क फॉर इनोवेशन. No.
40 रैंक पे है इंडिया, और पिछले 5 सालों में जो इंडिया ने तरक्की किया है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग में, और शायद ही किसी कंट्री ने किया। बिफोर 5 ईयर इंडिया वाज ऑन 81th रैंक, और 5 सालों में भारत 40वें रैंक पे है। ठीक है, एक और होता है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग। मैं ग्रासरूट इनोवेशन क्यों इंपॉर्टेंट है मैं उस पर बात कर रहा हूं, अभी आपको पता चल जाएगा। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग होता है जो नीति आयोग और इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस के द्वारा दिस रैंकिंग इज बीइंग रिलीज्ड। तीसरा रैंकिंग रिलीज हुआ है 2021 में, राइट। वो जो रैंकिंग होता है कुछ फैक्टर्स के ऊपर रिलीज होते हैं, कुछ फैक्टर्स को स्टडी किया जाता है, जिसमें दो चीजें होते हैं, एक होता है इनेबलर और एक होता है परफॉर्मेंस। इनेबलर्स वो होते हैं जो ड्राइव करते हैं इनोवेशन इकोसिस्टम को स्टेट में, और परफॉर्मेंस जो उसका आउटपुट है, राइट। और जो कैलकुलेशन होता है वो रेशियो होता है परफॉर्मेंस और इनेबलर का। इनेबलर के अंदर बहुत सारे पैरामीटर होते हैं, जिसमें एक ह्यूमन कैपिटल एक पैरामीटर्स है, और भी बहुत सारे पैरामीटर्स हैं। और परफॉर्मेंस के अंदर दो पैरामीटर होते हैं इंपॉर्टेंट, एक होता है नॉलेज डिफ्यूजन और एक होता है नॉलेज आउटपुट। तो जब आप इन पैरामीटर्स में देखोगे तो एक पैरामीटर होता है ग्रासरूट्स इनोवेशंस का। आई एम शोइंग यू दिस हियर, आई एम रिलेटिंग यू। यहां भी कुछ ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगा है, ये बार बार कितनी बार ऐसा होता है, इसका डेटा कलेक्ट कर। ठीक है, उसमें नंबर ऑफ साइटेशंस भी होते हैं और ये सब भी होता है पैरामीटर्स। और आपको पता है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में झारखंड की रैंकिंग क्या है? तीन कैटेगरी में रैंकिंग हमेशा रिलीज होता है, एक होता है मेजर स्टेट्स की रैंकिंग, एक होता है नॉर्थ ईस्ट स्टेट या स्मॉल स्टेट की रैंकिंग, और एक होता है यूनियन टेरिटरी की रैंकिंग। मेजर स्टेट की रैंकिंग में 17 स्टेट्स होते हैं, उसमें झारखंड रैंक ऑन 10th पोजीशन, राइट। 10वें स्थान पे है झारखंड, छत्तीसगढ़ सर 17वें स्थान पे है। 17 स्टेट होते 17 है। बिहार तो पूछो ही मत, मैं बिहार से हूँ, बिहारी आदमी हूँ। उनका पोजीशन बता दीजिए सर। 16 मतलब छत्तीसगढ़ के आगे है, ये कहना चाह रहे सर? एक कदम आगे आप सर, कभी पिछले साल नीचे हो गए थे फिर ऊपर हो गए, ये चलता रहता है सर। तो मतलब है छत्तीसगढ़ उनका बेस है। तो मतलब स्थिति गंभीर है सर, ठीक है। यस सर, ये दिख रहा है स्क्रीन पे आप लोगों को, ये देखो ह्यूमन कैपिटल, राइट, एक पैरामीटर है। ये सब चीज जानना होगा अगर इनोवेशंस को आपको इंबाइब करना है अपने अंदर, कि व्हाई वी आर यू नो स्टडिंग ऑल दिस थिंग। बिजनेस एनवायरनमेंट, इन्वेस्टमेंट, सेफ्टी एंड लीगल एनवायरनमेंट और नॉलेज वर्कर, ये जो पांच पैरामीटर होते हैं ये होते हैं इनेबलर, राइट। और परफॉर्मेंस होता है नॉलेज आउटपुट, और इस पे देखो टॉप पे क्या है, ग्रासरूट इनोवेटर्स। एंड दिस इज द रीजन आई एम टॉकिंग अबाउट ग्रासरूट्स इनोवेशन। ये तीन जो दिख रहे हैं कलर दिख रहे हैं आपको, ग्रीन, येलो और ये, एक चीज बड़ा अच्छा है झारखंड का जो ये, दिस इज वेरी गुड, दिस स्कोर इज वेरी गुड, विच इज परफॉर्मिंग विद इन एक्सपेक्टेड रेंज, राइट। तभी मैं ग्रासरूट्स इनोवेशन को इंपॉर्टेंस दे रहा हूं। इवन जो साइंस टेक्नोलॉजी और इनोवेशन पॉलिसी है जो ड्राफ्ट है 2020 का, उसमें ये मेंशन है, मैं वहीं से ये दो पैराग्राफ निकाल कर लाया हूं, आप इसको पढ़ सकते हो। इसमें जो सेकंड लास्ट लाइन है, ग्रेट इंफेसिस विल बी गिवन ऑन प्रोमोटिंग ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम, स्टार्ट होता है ना जब आपका ये ड्राफ्ट, उसमें जो फर्स्ट पैराग्राफ है यही पैराग्राफ है। सोचो ग्रासरूट इनोवेशन का कितना इंपॉर्टेंस है, अपॉर्चुनिटी है वहां पे आप लोगों के लिए। मैं बोला ना आपको अपने लर्निंग को कनेक्ट करना है वहां पे, आप देखो कितने सारे प्रोजेक्ट्स और कितने सारे इन्वेंशन या इनोवेशन कर सकते हो।
मैं आपको दिखाऊंगा ये सब चीजें। यहाँ लिखा है ग्रेट एम्फेसिस विल बी गिवन ऑन प्रमोटिंग ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम डेवलपिंग इंडिजिनस टेक्नोलॉजी एंड इनकरेजिंग ग्रास रूट्स इनोवेशन। और थोड़ा नीचे जाओगे तो उसमें लिखा है कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन और हायर एजुकेशन टेक्निकल इंस्टीट्यूशन में इस तरीके के कल्चर को प्रमोट करना है कि जो फॉर्मल नॉलेज सिस्टम है और जो इनफॉर्मल नॉलेज सिस्टम है उसके ब्रिज को, उसके बीच में एक ब्रिज बनाया जाए या उसके गैप को कम किया जाए। तो इसमें देखो मेंशन किया गया कोलैबोरेशन बिटवीन ग्रास रूट्स इनोवेटर्स एंड साइंटिस्ट विल बी फैसिलिटेटेड थ्रू ज्वाइंट रिसर्च प्रोजेक्ट्स फेलोशिप एंड स्कॉलरशिप। मैं क्यों आया हूं यहां पे, एक लास्ट में इसका भी ऑब्जेक्टिव आपको पता चलेगा, मैं सर से भी बात भी कर रहा था। ग्रास रूट्स इनोवेशंस विल आल्सो बी सपोर्टेड फॉर रजिस्ट्रेशन, जो भी इंक्यूबेशन में आपके जो प्रोसेसेस होते हैं उसमें ये सारे सपोर्ट किए जाएंगे। और लास्ट में एक और चीज लिखा है एडवांस टूल्स बेस्ड ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड मशीन लर्निंग विल बी यूज्ड फॉर क्यूरेशन प्रिजर्वेशन एंड मेंटेनेंस ऑफ हेरिटेज नॉलेज। सो कनेक्ट कर पा रहे हो आप लोग ग्रास रूट्स इनोवेशंस क्यों इंपॉर्टेंट है, अभी और बताता हूं। जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की एक रिपोर्ट आई थी 2017 में, 2017 में रैंकिंग 60वें पे था भारत और अभी 40वें स्थान पर है, ठीक है। उसमें भी मेंशन है लोकल इनिशिएटिव्स आर आल्सो इंपॉर्टेंट, ग्रासरूट्स इनोवेशंस आर हैपनिंग इन फार्मिंग। सबसे ज्यादा इंडिया में ग्रासरूट्स इनोवेशन फार्मिंग में होता है। रीजन इज दैट कि भारत का ज्यादातर जो इकोनॉमी एग्रीकल्चर पर डिपेंड होता है, गांव में सब एग्रीकल्चर, वहीं पे ज्यादा प्रॉब्लम्स है। प्रॉब्लम्स बोले तो टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है, क्योंकि एग्रीकल्चर क्षेत्र में बहुत सारे ड्रजरी इश्यूज है, है ना। लोगों को अभी भी देखे होंगे ट्रांसप्लांट करते हुए उनका पोस्चर ऐसे देखे हो ना, है ना, वो सीड को या फिर डिबलिंग करते हुए प्रॉब्लम्स है वहां पे। कभी कभी जो हसुए से काटते हैं तो उनके हाथ कट जाते हैं। सर लोग अभी भी तो स्कूटर पर ले जाते हैं बोरा को, सच्चाई है, बैलगाड़ी उसी में लग जाते कमा के पैसे। सर बिल्कुल फील्ड पे उतरना पड़ेगा यार, ये मेरा पेट है ना इसीलिए निकला हुआ है कि समय पे खाता नहीं हूं। बहुत ज्यादा फील्ड पे रहता हूं। अब कोई ऐसा एआई नहीं बनाया जो पेट को कम कर सके, इसके लिए तो फिजिकल एक्सरसाइज ही जरूरी है। सर खाना छोड़ दीजिए। सर खाना ही छोड़ रखा है मैंने। एनीवे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, देखो ये सब ऐसी चीजें हैं क्योंकि अगर आप इस लेवल पे हो अभी तो यू शुड बी अवेयर अबाउट ऑल द पॉलिसीज इन द फील्ड ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी और इनोवेशन, राइट। एनईपी 5+3+3+4 उसका सबसे इजी चीज है, मल्टी डिसिप्लिनरी, मल्टी लिंगुअल, है ना, मल्टी प्लेटफॉर्म पैदा करना है, क्या मल्टी टैलेंटेड, यही तो बता रहा है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। दैट्स इट मैन। अब देखो इसमें भी एक वर्ड लिखा हुआ है, एट द सोसाइटल लेवल हायर एजुकेशन मस्ट इनेबल द डेवलपमेंट ऑफ एन इनलाइटेड सोशली कॉन्शियस नॉलेजेबल एंड स्किल्ड नेशन दैट कैन फाइंड एंड इंप्लीमेंट रोबस्ट सॉल्यूशन टू इट्स ओन प्रॉब्लम। हायर एजुकेशन मस्ट फॉर्म द बेसिस फॉर नॉलेज क्रिएशन एंड इनोवेशन देयर बाय कंट्रीब्यूटिंग टू अ ग्रोइंग नेशनल इकोनॉमी। हम लोग $5 trillion पे बात कर रहे हैं ना आजकल 2025 तक अचीव करने के लिए, राइट। अभी दिखाता हूं क्या स्टेटस है। द पर्पस ऑफ क्वालिटी हायर एजुकेशन इज देयरफॉर मोर देन द क्रिएशन ऑफ ग्रेटर अपॉर्चुनिटी फॉर इंडिविजुअल एम्प्लॉयमेंट, इट रिप्रेजेंट्स द की टू मोर वाइब्रेंट सोशली एंगेज्ड कोऑपरेटिव कम्युनिटीज एंड अ हैप्पियर कोहेसिव कल्चर प्रोडक्टिव इनोवेटिव प्रोग्रेसिव एंड प्रोस्पेरस नेशन। पेज नंबर 34 पे जाना एनएपी के, आपको वहां पे ये स्टेटमेंट मिल जाएगा। सर एक प्रॉब्लम होता है जब टेक्निकल और मैनेजमेंट लोग एक जगह इकट्ठा नहीं होते हैं, इसीलिए तो आज मैं इकट्ठा हुआ। थोड़ा दिक्कत क्या होता है, टेक्निकल का रिक्वायरमेंट ये है, मैनेजमेंट कहते हैं कि इससे काम मत चलाओ, इससे काम चलाओ, पब्लिक उसके बाद छोड़ देता है। सर मैं बताए स्टेट वाला स्टेट वो रिक्वायरमेंट वो जो प्रॉब्लम है ना उसको ब्रिज करने का प्रयास करूंगा इनोवेटिव, और उम्मीद है कि लास्ट में जब मैं यहां से जाऊंगा तो कुछ ना कुछ आई होप कि मैं दे कर जाऊंगा। मैं बोला ना कि मैं केवल बात करता नहीं हूं इनोवेशन, मैं चलाता हूं इनोवेशन। इंडिया बिजनेस स्टेट का ग्लोबल इनोवेटिव इंडेक्स सर आप शायद आज से लेना शुरू कर दो। मैंने
प्रोजेक्ट को ही छोड़ दिया, नहीं लेना सर आपको बड़े इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट मिलेगा। और झारखंड में बहुत ज्यादा लिमिटेशंस हो रहे हैं, बहुत ज्यादा प्रोजेक्ट ऐसे मिल नहीं रहे। मैं घूम रहा हूँ वहाँ पे, यहाँ पे अभी गढ़वा भी गया था मैं रिसेंटली, है ना, गढ़वा में ये इधर है ना चंदवा नगर, एक जगह चंदवा नगर की तरफ मैं इस तरफ घूम कर आया हूँ। आप लोग समझ पा रहे हो ग्रासरूट्स इनोवेशन का इम्पोर्टेंट? Yes, sir. ग्रासरूट्स इनोवेशन का इम्पोर्टेंट तो पता है आपको, फिल्में हस्तियों ने भी समझा है। देखिए थ्री इडियट्स एजुकेशन के ऊपर वहाँ पे, थ्री इडियट्स देखिए, यस सर, वो लास्ट वाला सीन याद है, करीना कपूर की बात नहीं कर रहा। हाँ लास्ट वाला वो जो स्कूटी याद है, स्कूटी हाँ अभी दिखाता हूँ वो स्कूटी को, इलेक्ट्रिक स्कूटी, जस्ट गिव मी अ मोमेंट। बुंचुक भांगड़ू क्या नाम था ये, मैं हूँ दुबला सा, 2013 की तस्वीर है ये। अरे बाप रे बाप, अच्छे दिख रहे हो सर, दिख रहा है ये। मैंने आप सर स्कूटी को भी नहीं छोड़े सर, बता रहा हूँ आपको कहाँ सेम टू सेम है पूरा। ये जो इनोवेटर है ना, है ना, ये जो इनोवेटर है जलगांव का इनोवेटर है, इसके फेसबुक पेज भी जाना, आमिर खान के साथ इसके बहुत सारे फोटोज हैं। इसने ये इनोवेशन किया, इसका नाम है शेख जहांगीर, स्कूटर माउंटेड फ्लोर मिल शेख जहांगीर, जलगांव का ये बंदा, पोर्टेबल। तो मैंने बोला ना उन्होंने भी नहीं छोड़ा है अभी तक ग्रासरूट्स इनोवेशन। सबसे बड़ा एग्जांपल मैं बता रहा हूं आपको, पैडमैन दिखाता हूं, पैडमैन भी ये दिख रहा है फोटो। इफ यू आर यूजिंग फोन हियर यू कैन सर्च ऑन गूगल। पैडमैन जो फिल्म है ना, उसका हीरो केवल अक्षय कुमार जी हैं, जो रियल हीरो है उनका नाम है अरुणाचलम मुरुगानंदम, उसके ऊपर ये फिल्म बेस्ड है। और ये भी एक ग्रासरूट्स इनोवेटर है। ये जितने हैं ना सर, ये सब दसवीं पास हैं, सब आठवीं फेल हैं, पर इन्होंने अपने एक्सपीरियंस से जो नॉलेज गैदर किया है और उस नॉलेज को सोसाइटल प्रॉब्लम्स में कनेक्ट करके कुछ नया सोसाइटल इनोवेशन डेवलप किया है। अब सब पढ़ना छोड़ देगा सर यहाँ बहुत सही बात, मैं ये कहना चाह रहा हूँ सर, है ना, कि जब वो कर सकते हैं हम क्यों नहीं, जो कम पढ़े लिखर होकर, तो हम क्यों नहीं कर सकते। आइडियल बन जाएगा सर, तो तुम्हें पढ़ना क्या है? मैं आइडियल नहीं बना रहा हूँ ना, मैं आइडियल नहीं बना रहा हूँ। इवन देखो ग्रासरूट्स इनोवेशंस को अभी उसके करंट जो डायरेक्टर जनरल है वो डेरेन टांग है, जब फ्रांसिस गुरी थे वाइपो के डायरेक्टर जनरल, उन्होंने भी ग्रासरूट्स इनोवेशंस को बड़ा इम्पोर्टेंट दिया। ठीक है, ठीक है, तो मैंने अभी बात किया नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पर, उसमें मैंने बात किया सर हायर एजुकेशन टेक्निकल इंस्टीट्यूट या हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट पर मैंने बात किया सर, मैंने बात किया साइंस टेक्नोलॉजी और इनोवेशन पॉलिसी पे, उसमें भी मैंने बात किया HEI के ऊपर। मैं क्यों बात कर रहा हूँ, कारण ये होता है जो ग्रासरूट्स टेक्नोलॉजी में भी कुछ डिसएडवांटेज होते हैं और कहाँ पे इनका रोल है, जो मैंने एक बात किया ना फॉर्मल सेक्टर, फॉर्मल नॉलेज सिस्टम और इनफॉर्मल नॉलेज सिस्टम के बीच में एक कोहेशन की बात कर रहा हूँ मैं, एक कोलेबरेशन की बात कर रहा हूँ मैं, है ना, मैं उसकी बात कर रहा हूँ सर। क्योंकि आप जो कहते हो ना कि रियल लाइफ प्रोजेक्ट आपने छोड़ दिया, तो शायद अब करने लग जाओ सर। नहीं करेंगे सर, बहुत दिक्कत है, ऊपर से नीचे तक पैसा मांगता है सर ये एक बड़ा एक ऐसा सिस्टम, हिंदी में एक शब्द है किंग कर्तव्य मूढ़ता, राइट सर। सर एक प्रोजेक्ट है नियर अबाउट 2 करोड़ का, इंस्टीट्यूट के नाम पर देना है, तो इंस्टीट्यूट बोलता है कि 50% मुझे दे दो, उसके बाद तुम जो करो। हम बोले सर रख लीजिए, नहीं लेंगे। नहीं
नहीं ये तो है बहुत, ये बहुत गंदा पॉलिसी है जिसके चलते कोई इसमें आगे नहीं बढ़ता है। नहीं वो तो है, तो फिर कैसे होगा सर, ये सॉल्यूशन नहीं होगा तो कहाँ से होगा सर, हमें ही बदलना होगा। नहीं बदलने का, अ मैन इज नॉट अ मैन हु चेंज बाय द सिचुएशन बट इज अ मैन हु चेंज द सिचुएशन। ऊपर बैठे ही इसीलिए है वो लोग पैसा खाने के लिए। आई अंडरस्टैंड सर, मैं बहुत एग्री करता हूँ, आपको दिखाता हूँ एक चीज। मेरा अगर फोन इस व्हाट्सएप वेब से कनेक्ट होता है, ठीक है, मैं हसलर क्यों बोलता हूँ अपने आप को, मैं दिखाता हूँ आपको। आप जो प्रॉब्लम की बात कर रहे हो ना, अभी आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ सर। ये नेट चलेगा यहाँ पे, अभी और भी पॉलिसीज पे बात करूंगा मैं। आई होप आई एम नॉट साउंडिंग बोरिंग, राइट? यस, गुड गुड। मैं आपके जैसा ही हूँ यार, यंग, थोड़ा मोटा हूँ सर। मैं बहुत अच्छा है सर, आपसे भी दूल्हे हो गए हम सर, हम भी तो वैसे ही। ये जो आप बात कर रहे हो ना सर, बहुत सही है सर, सच्चाई बोल रहे हैं। बहुत सारे गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं जो स्टार्टअप के लिए सीड फंड आते हैं ना, बहुत सारे, चाहे वो निधि बोल लो या क्या क्या आते हैं, बहुत सारे स्टार्टअप पॉलिसीज के अंदर सारे सीड फंड, जो भी इंक्यूबेटर है ना, वो कुछ ना कुछ डिमांड कर ही देता है। या फिर कोई भी प्रोजेक्ट लेने के लिए जाओ तो कुछ ना कुछ है ही, और होता है सही। मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूँ, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मैं भी करता हूँ, ठीक है, और ऐसे चीजें मेरे साथ भी बहुत बार होता है। होगा ही सर, ये यहाँ का ये बना और नहीं होने के कारण मैं अभी तक उस दलदल में नहीं घुसा हूँ, क्योंकि अगर घुस गया तो फिर निकलना मुश्किल है। ये बात भी सही है, क्योंकि एक बार आप अंदर घुस गए तो निकलना मुश्किल है। नहीं घुसा हूँ, बहुत बार अप्रोच करता हूँ, आपको मैं बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स दिखाने वाला हूँ, मतलब टेक्नोलॉजी जिस पे आप लोग काम कर सकते हो। मैं इसके लिए यहाँ पे आया हूँ, जहाँ आप लोग इंटरसेक्शन कर सकते हो एआई रोबोटिक्स का, उसके लिए मैं आया हूँ, है ना। लास्ट मेरा वही होगा, शुरुआत में मैं थोड़ा सा एक इनोवेशन इकोसिस्टम। मैंने एक सर को बोला कि सर ऐसा करते हैं कि प्रोजेक्ट आपके नाम पर डालते हैं और वहाँ से जो हमको लेना होगा ले लेंगे, तो बोलते यही काम छोड़ के जो करना है कर। बहुत दिक्कत होता है सर ये चीज। नहीं है सर, सिस्टम में प्रॉब्लम है, बट और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहती है कि मैं पूरा ओपन रखा हूँ, जब चाहिए ले जाइए। एक बात बताता हूँ सर, एक स्टोरी सुनाता हूँ आप लोगों को, थोड़ा मोटिवेट हो जाओगे। श्रीकांत भोल्ला का नाम सुने आप? हाँ, हाँ, श्रीकांत भोल्ला। उसकी एक इंडस्ट्री है, उसका नाम है बैलेंट टेक्नोलॉजी, बॉलेंट या बॉलेंट बैलेंट, आई एम नॉट गेटिंग एग्जैक्ट नेम। सर आपको पता है वो लड़का ब्लाइंड था, ही वॉज ब्लाइंड, आंध्र प्रदेश का लड़का, दिस इज अ रियल स्टोरी। उस पर एक फिल्म आ रही है अभी, उसका नाम है श्री, जिसमें राजकुमार राव रोल प्ले कर रहे हैं। फिल्म में बड़ा देखता हूँ मैं, तो एड भी बड़ा देखता हूँ मैं, एडवर्टाइजमेंट, और सबसे ज्यादा देखता हूँ मैं नापतोल, अभी भी आता है वो। बड़ा इंटरेस्टिंग है वो, वो पहले ऐड नहीं आता था नापतोल। आई एम नॉट सेइंग कि उसकी टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट कितना रिलायबल है और ऑथेंटिक है, जो प्रॉब्लम्स जो वो जिसको एड्रेस करते हुए वो दिखाते हैं, हाँ। है ना, अरे बता रहा हूँ मैं, पेट को वो बेल्ट बांध लो, वो कहते हैं 5 मिनट में दूल्हे हो जाओगे, कह देते हैं वो, तो पसीना निकल जाएगा सर। पसीना है तो निकालना है सर। कुछ ना होता सर, मैं धूप में तो खड़ा रहता हूँ, कितनी पसीने निकल, कितनी गर्मी पड़ रही थी यार। तो वो दूसरा टाइप और रिएक्शन पसीना है सर। तो श्रीकांत बोल्ला के बारे में बता रहा था मैं, देखो हसलर होना जरूरी है, इसकी स्टोरी सुनना, बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा मोटिवेटिंग है, जिसको पता होगा अच्छी बात है, और मोटिवेट होना चाहिए, है ना। आपको पता है इनोवेशन को जो मोटिवेशन है ना, मैं बताता हूँ, एक बड़ा ये टेस्टेड है, हमने रिसर्च किया हुआ है साइंटिफिक क्रिएटिविटी और आर्टिस्टिक क्रिएटिविटी के ऊपर, ठीक है। एक टोरिन टेस्ट ऑफ क्रिएटिविटी होता है, उसमें जो पैरामीटर्स होते हैं जो इनोवेशन को ड्राइव करते हैं, उसमें 3-4 पैरामीटर्स हैं सर।
जिसमें एक होता है कन्वर्जेंट थिंकिंग, एक होता है डाइवर्जेंट थिंकिंग, एक होता है सेल्फ परसेप्शन और एक होता है मोटिवेशन। तो समझ लो एक पैरामीटर्स में, दिस इज अ टेस्टेड। एक्चुअली मुझे बताया गया था कि जो ऑडियंस है वो बहुत ही पीएचडी स्कॉलर है और टेक्निकल बैकग्राउंड से, तो मैं थोड़ा सा पढ़ के आया आप लोगों के सामने कि ऑडियंस बहुत मजेदार है सर, देखिए कितना ही इंटरेस्ट ले रहा है। हाँ वैसे सर आप बड़े इंटरेस्टिंग लग रहे हो मुझे। सीरियसली मतलब ऐसा लग रहा है कि हम एक आप बहुत मेरे से अनुभवी हो, प्रणाम करता हूँ, बट ऐसा लग रहा है कि मैं एक एक्सपीरियंस, मैं एक अपने फ्रेंड से बात कर रहा हूँ। नहीं नहीं सर, हम एज ए फ्रेंड ही, जब से मैं हर बच्चे के साथ फ्रेंडशिप ही रखा। एक आपको बताता हूँ, है ना, इसमें एक बात लिखा गया है ना, बेसिस फॉर नॉलेज क्रिएशन, हायर एजुकेशन मस्ट फॉर्म द बेसिस फॉर नॉलेज क्रिएशन। एक वर्ड होता है डॉक्यूमेंटेशन, ठीक है, हम जहाँ भी जाते हैं, NIF जो है, NIF के रिप्रेजेंटेटिव जहाँ भी जाते हैं, हम बच्चों को एक चीज़ के लिए इनकरेज करते हैं। इनकरेज क्या करते हैं कि समर वेकेशन में आप थोड़ा सा समय निकालो और अपने गांव जाओ और अपने जो गांव के जो बुजुर्ग हैं या दादा दादी नाना नानी, ठीक है, आजकल पता है क्या हो रहा है, नॉलेज इरोजन हो रहा है, यू नो द नॉलेज इरोजन, यस, द नॉलेज इज नॉट गेटिंग ट्रांसफर्ड फ्रॉम दिस जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन, राइट, सो नॉलेज इरोजन इज हैपनिंग एंड द रीजन इज दैट द नॉलेज इज नॉट गेटिंग ट्रांसफर्ड एंड द रीजन इज दैट दिस इज द लैक ऑफ डॉक्यूमेंटेशन। और सबसे बड़ा रीजन ये है कि आजकल के जो हम जो युवा पीढ़ी हैं, हम समझते हैं कि हम टेक्नोक्रेट्स हैं, हमें बड़ा ज्ञान है, अनुभव नहीं है। अनुभव जो होता है वो उम्र के साथ आता है, यही तो अंतर है अनुभव और ज्ञान में। जहां अनुभव और ज्ञान का समागम होगा तभी इनोवेशन होगा, दिस इज फैक्ट। अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूं तो यू कैन कंट्राडिक्ट। आप गांव में जाओ, अपने बुजुर्गों से मिलो, दादा दादा नानी नानी सबसे मिलो और पेपर लेकर बैठो और उनसे, है ना, कुछ कुछ डॉक्यूमेंट करने का प्रयास करो। एंड दे आर द रियल नॉलेज डेटा बैंक की जो बात करते हैं, और हम वो सिखाते हैं बच्चों को, स्कूली बच्चों को सर, और वो करते हैं। अब करके देखो कितनी सारी ज्ञान की बातें आपको पता चलेगी, ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम के बारे में पता चलेगा। अभी भी कितना भी कर लो, है ना, जरूरत पड़ जाती है ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम की। बता रहा हूँ, मेरी बिटिया है अभी 2.5 साल की हो गई, वो 1.5 साल 1 साल की थी, कभी कभी रात में उसको बहुत दर्द होता था, रात को 2 बजे 2:30 बजे पेट में, है ना, डॉक्टर के पास तो जा नहीं सकते थे, तो अभी भी वो मम्मी कहती थी कि वहाँ पर जो है हींग को वो लगाओ, अभी भी हीट होता है, हाँ हाँ, जो पर कारगर होता है सर, यस सर, ये कारगर होता है। तो किससे हम ये पता किए, मुझे तो नहीं पता था, किससे पता किए सर, हम जनरेशन टू जनरेशन माता जी से पता किया। सो डॉक्यूमेंटेशन ऑफ नॉलेज इज वेरी मच नेसेसरी, मैं आपको उसके लिए भी एक लिंक दूंगा जो मेरे पास है, है ना, ठीक है। तो मैं बात कर रहा था श्रीकांत बोल्ला की, राइट, ब्लाइंड स्टूडेंट 1991, यस ठीक है सर। तो वो साइंस पढ़ना चाह रहा था, ठीक है, साइंस पढ़ना चाह रहा था, साइंस में 12 करना चाह रहा था, तो उसको मना कर दिया वहाँ पे, इसलिए मना कर दिया कि वो विजुअली इम्पेयर्ड है, वो एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकता। ये रियल स्टोरी है और ट्रू स्टोरी है, मैं कोई भी बात फेक नहीं करूँगा, मेरे सारे बातों के जो पात्र भी होंगे वो रियल होंगे, काल्पनिक नहीं, ठीक है। तो सर मैं बता रहा हूँ, वो पास किया, और पहले उसने लिटिगेशन फाइल किया आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, केस जीत गया, ठीक है, बहुत प्रयास किया, केस जीत गया, 98% मार्क्स लेकर आया 12 में। उसके बाद IIT में जाना चाहता था, IIT के साथ भी वही कि नहीं, MIT उसने सेलेक्ट किया, मैसाचुसेट वाला MIT, नॉट राइट, फर्स्ट इंडियन और फर्स्ट ब्लाइंड स्टूडेंट टू स्टडी इन MIT, वहाँ से वो पढ़ा वो लड़का साइंस। और अभी 2018 में उसकी कंपनी की जो वैल्यूएशन थी 180 करोड़। उसकी कंपनी क्या करती है सर, ग्रासरूट्स टेक्नोलॉजी पे काम करती है, जो एरेका नट होते हैं ना सर, उसके लिप्स जो होते हैं उसके, वो प्लेट बनाती है उसकी कंपनी, या डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनाती है उसकी कंपनी,
वो फाइट किया सिस्टम से, तो सर करना पड़ता है लड़ाई। सही है, लेकिन बहुत लोग नहीं कर पाते हैं सर, वो मैं मानता हूँ सर। पर कभी कभी मैं ये कहता हूँ ना सर, नेवर मेक द बेटर एनिमी ऑफ, सॉरी, एनिमी ऑफ गुड, नेवर मेक द बेटर एनिमी ऑफ गुड। मैंने वही किया, मैं पता है कहां से पढ़ा हुआ, रांची के डोरंडा कॉलेज से, सबसे बदनाम कॉलेज, सारे लफुआ वहीं पढ़ते थे, मैं भी वहीं पढ़ा, हर स्कूल वाले बोलते हैं। उस कॉलेज में पहली बार कोई फर्स्ट डिवीजन लेकर आया, उसका नाम राहुल प्रकाश था। पूरे झारखंड में मेरा उस समय झारखंड बोर्ड बहुत टफ होता था, 11वीं 12वीं का मिला, उसमें मार्क्स उठाना बहुत टफ था। झारखंड में मेरा 20वां रैंक था पूरे स्टेट्स में, बट मैं इंजीनियरिंग की तैयारी करने के लिए गया, वहाँ भी मैं बहुत प्रयास किया, AIEEE और क्या क्या उस समय होता था सब कुछ किया, रैंक आए बट बहुत सेटिस्फाई नहीं हुआ। कारण ये तो मेरे भैया IITian है, IIT रुड़की के प्रोडक्ट स्टडी हो गया, हाँ तो वो हो गया। तो मैं लगा रहा सर, मैं लगा रहा, फिर मैं जामिया से मैंने BCA किया, फिर उसके बाद IIIT पुणे से मैंने MBA किया, फिर PhD LPU से। अभी जिस ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे थे सर, वो डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन है, तो वहाँ पे मैं अभी काम कर रहा हूँ लगभग 10-11 सालों से। मैंने सर ने बताया 1000 अराउंड वर्कशॉप जो किया है ना, उसमें मैं बता रहा हूँ सर लगभग 350 से 400 बच्चों के पेटेंट फाइल करवाए हैं उनके आइडियाज और इनोवेशंस पे, और बहुत सारे प्रोडक्ट फॉर्म में चले गए हैं और मार्केट में भी आ रहे हैं। और मैं बहुत ज्यादा कुछ नहीं करता हूँ, बस हाथ पकड़ के चलता हूँ, उसी की जरूरत है अभी, अभी लोगों को वही जरूरत है। दैट्स व्हाट आई डू, SAS. अभी मैं इंस्पायर अवार्ड्स मानक जिसका सर ने जिक्र किया, उसका मैं नेशनल जूरी पैनल में हूँ, स्टेट जूरी पैनल में हूँ, डिस्ट्रिक्ट जूरी पैनल में भी हूँ, है ना। लगभग उसमें 10 लाख बच्चे होते हैं, सर भी हमारे साथी हैं, 10 लाख बच्चों के साथ सर भी जुड़े हुए हैं, और सर बड़े ही सहज और सरल, उनका स्वभाव देख रहे हैं सर, वो बहुत ही किसी चीज को बहुत नेचुरल वे में ले रहे हैं और आराम से काम करते हैं। वो कहते हैं ना, छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया। एनीवे, बहुत अच्छा स्लोगन है सर, स्लोगन बहुत अच्छा भी है। एनीवे, तो मैंने 3-4 पॉलिसी बताई आप लोगों को, एक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बताई कि 2023 में IAS इम्प्लीमेंट हो जाना है, होपफुली हो जाए, है ना। अभी फंडामेंटल एजुकेशन में तो बेसिक जो प्राइमरी जो 5 साल वाले है उसमें कहीं कहीं तो इम्प्लीमेंट कर दिए, है ना। फिर उसके बाद मैंने क्या बताया, साइंस टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन पॉलिसी, राइट। उसके बाद मैंने चर्चा किया इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, वहाँ भी मैंने ग्रास रूट इनोवेशन का चर्चा किया, एंड द फोर्थ वन इज नेशनल इनोवेशन एंड स्टार्टअप पॉलिसी। ये पॉलिसी में क्या मेंशन है आप पढ़ लो खुद ही, स्टूडेंट स्टाफ शुड बी टॉट दैट इनोवेशन दैट इज टेक्नोलॉजी प्रोसेस और बिजनेस इनोवेशन इज अ मैकेनिज्म टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ सोसाइटी एंड कंज्यूमर्स, राइट। एंटरप्रेनर शुड इनोवेट विद फोकस ऑन द मार्केट प्लेस, ठीक है। तो आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड द डेफिनेशन ऑफ इनोवेशन, इन्वेंशन और ग्रास रूट्स इनोवेशन, राइट। ग्रास रूट्स इनोवेशन का एक और टर्म है नॉलेज रिच इकोनॉमिकली पुअर पीपल, और कुछ पीछे इसको ऐसे लिख सकते हो, इकोनॉमिकली पुअर नॉलेज रिच पीपल, दे आर द ग्रास रूट्स। अभी इंडिया का GDP का स्टेटस देख सकते हो, और हम मैं जो 5 ट्रिलियन इकोनॉमी की बात कर रहा था, ये देख लो, ये 2022 का है, अभी करंट का है 3.75 ट्रिलियन पे हम लोग पहुंच चुके हैं, हमें 5 पे जाना है, राइट।
और हर जगह इंफेसिस किस पे दिया है, इनोवेशन पे भी दिया है ना। तो जो जो आज हम लोग बातें कर रहे हैं वो फालतू की बातें नहीं कर रहे हैं सर। इफ यू आर टॉकिंग अबाउट ग्रासरूट्स इनोवेशन, इट हैज अ नेशनल रेलेवेंस एंड द रीजन इज दैट इन द बिगनिंग आई हैव मेंशन्ड अबाउट इंडिया इज हैविंग ओवर मोर देन 6 लाख विलेजेस। इट मीन्स देयर आर अपॉर्चुनिटी इन द 6 लाख विलेजेस, राइट। द ओनली थिंग इज दैट यू हैव टू मूव अहेड टू ग्रैब दोज अपॉर्चुनिटी। अगर पेटेंट की बात करो, पेटेंट नंबर ऑफ पेटेंट्स भी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स का एक क्राइटेरिया है, या फिर जो इंडिया जो ग्रोथ होता है नेशन का उसका एक पैरामीटर होता है। चाइना नो डाउट, चाइना का इंडिया का जो पिछले साल का जो है चाइना नंबर वो 61,573 पिछले साल फाइल हुए हैं पेटेंट, ठीक है, जिसमें 2021 का डेटा है वाइपो का, पिछले के पिछले साल 2022 का भी वाइपो का रिलीज नहीं आया है। एक्चुअली जो पेटेंट का डेटा है वो वाइपो के द्वारा रिलीज किया जाता है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो 2021 का डेटा है, उसमें 8.5% का राइज था नंबर, पिछले साल का भी नहीं। फोर्थ इसके ऊपर आने में बहुत लंबा समय लगेगा क्योंकि काफ़ी गैप है। एक्चुअली अभी क्या हुआ, बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज आई, इंडिया का पॉपुलेशन अभी चाइना को क्रॉस कर गया है ना। तो चाइना ने चिढ़ाया हमें कि जो हमारा जो फोर्स है ना, भले इंडिया का पॉपुलेशन ज़्यादा है पर जो हमारा जो पॉपुलेशन है ना वो मोर स्किल्ड है। अब आप लोगों को सोचना है क्या करना है। सोच लिया सर। अब अभी 4 दिन से सारे बच्चे के बीच में इंटरेक्शन कर रहे हैं। अच्छा। तो उनकी जो फाइनल रिजल्ट मिला हमको या जो हमने फोकस मिला शायद हम डिस्कस करेंगे कभी, काफ़ी मज़ेदार है, हंसे लगे, सबको हंसी आएगा। तो हमारे बच्चे क्या सोचते हैं क्या करते हैं, मैंने हर बच्चे से इंटरेक्शन किया है तो ये लोग सोचे कि सर ऐसे ही है, इनको पता ही नहीं है कि हमने क्या इनसे गेन कर लिया। सर इंटरनल इन्विजिलेटर है यहाँ पे। बिल्कुल सर, आपको ही बुलाया जाएगा। और भाई जरूर बैठूंगा दीदी, छोड़ो थोड़ी इंटरेक्शन तो करेंगे, बड़ी मज़ेदार इंटरेक्शन आने वाला है। सर फिर एजिंग सोसाइटी हो जाएगी, आज जापान बहुत टेंशन में। हाँ, उसका एक प्रॉब्लम आया यही। मैं गया था जापान, एक प्रोग्राम होता है सकुरा एक्सचेंज, सकुरा जो जापान साइंस एंड टेक्नोलॉजी और DST के साथ होता है, उस प्रोग्राम में लकली मैं भी गया था। तो उसमें जो हम लोगों को जो स्कॉट कर रही थी ना वो थी अराउंड 58, पर पता नहीं चला। हाँ सच्चाई बोल रहा हूँ मैं, क्या फास्ट एंड फ्यूरियस, इतना तेजी से काम कर रही। और वहां पे सच में जो कहते हैं ना टाइमिंग, 6 बजे तो 6 बजे, उनकी बहुत सिस्टमेटिक है, पूरा जापानीज जो है ना उसको फॉलो करते हैं सर, सच्चाई है। 6 बजे एकदम उठ जाता था हम लोग, फिर वो उनके अलग अलग जो भी इंस्टीट्यूट है वहाँ विजिट होता था। वहाँ एक्चुअली उसका ऑब्जेक्टिव यह था कि वहाँ के एजुकेशन सिस्टम को स्टडी करना कि कैसे वो लोग मोर एडवांस, हाँ कैसे नॉलेज को इम्पार्ट करते। और देखो इनोवेशन हर जगह है, क्रिएटिविटी हर जगह जरूरी है, केवल अभी हम बात कर रहे हैं टेक्नोलॉजिकल की उस फील्ड में नहीं, आपको हर चीज़ में जरूरी है ना। आपको कभी कभी वाक पटुता में भी क्रिएटिविटी आनी चाहिए, वो बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है। अभी कभी ये जो फ्लाइट वाले होते हैं ये सबसे इंटरेस्टिंग है, फ्लाइट अगर उनको लगता है ना कि आधे घंटे डिले होने वाली है तो वो अनाउंसमेंट क्या करेंगे पता है आपको, 40 मिनट 45 मिनट, ताकि अगर 30 मिनट के बाद 35 मिनट हो जाए तो लोग जो है शांति से रहेंगे। ये सब चाहिए, मैंने देखा है और मैंने पूछा भी सर, इसीलिए इंडियन आदमी अलर्ट रहते हैं। हाँ। अगर कहीं पर टाइम दिया हुआ है 8:15 में कोई काम होगा तो 1 आवर्स लेट चलते हैं। क्योंकि पता है कि कहीं होने वाला है। एनीवे तो वी वर टॉकिंग अबाउट ग्रासरूट्स इनोवेशन,
राइट। अच्छा, मैंने एक बोला कि जो मेरा टॉपिक है वो है द इंटरसेक्शन ऑफ एआई रोबोटिक्स एंड एआई एंड रोबोटिक्स, ठीक है, विद ग्रास रूट्स इनोवेशन। एक टर्म होता है इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी, राइट। इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात नहीं कर रहा, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट इंक्लूसिव डेवलपमेंट, आई एम टॉकिंग अबाउट इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी। क्या होता है बता सकते हो मुझे? थ्री इडियट्स के टर्मिनोलॉजी में बता दूं, इसमें मैंने पांच वर्ड लिखे हैं लास्ट, आप देख रहे हो, एक्सेप्टेबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी, अवेयरनेस एंड एडेप्टेबिलिटी, एडेप्टेबिलिटी, ठीक है। टेक्नोलॉजी which is crucial for promoting social equity, reducing discrimination and enhancing quality of life for all individual, means वैसी technology which should be accessible by all the section of society, this is called inclusive technology, right? आजकल है ना, जब हम innovation की बात करते हैं ना तो equality की बात नहीं करते, हम किस चीज़ की बात करते हैं पता है? और जो बहुत ज़रूरी है, समय बदल रहा है ना, इसीलिए हम इन्वेंशन की बात नहीं करते, हम इनोवेशन की बात करते हैं। उसी तरीके से हम इक्वलिटी की बात नहीं करते, हम बात करते हैं इक्विटी की, सोशल इक्विटी की बात करते हैं। अंतर होता है, सोशल इक्वलिटी और इक्विटी में एक अंतर होता है। सर इक्वलिटी कर दीजिएगा तो फिर इंडिया गवर्नमेंट चलेगा कैसे? कोई अंतर बता सकता है? ये क्या है, शार्क टैंक पे इक्विटी, पूरा शार्क टैंक पूरा इक्विटी पे ही था, कितने परसेंट? 5% नहीं, 3, 2, 1। सर थोड़ा सा सावधान बरत लीजिएगा क्योंकि हो सकता है कि आपके अगेंस्ट में यहाँ चालू हो जाए। अगर किसी ने इसको ब्रॉडकास्ट कर दिया तो बहुत प्रॉब्लम आने वाला है। आई एम नॉट सेइंग एनीथिंग रॉन्ग, राइट, रियलिटी, रियलिटी है, इक्विटी बहुत ज़रूरी है ना। इक्विटी सिंपल वर्ड में अगर मैं देखो, एक फोटो आता है बहुत वायरल होता है ना, तीन डिफरेंट हाइट के बच्चे हैं, तुम देखना वो फोटो वायरल एजुकेशन सिस्टम, वो तीनों को बुला के बात करता हूँ। द थिंग इज दैट ना, जो मेरी बातें हैं ना वो सारे ऑब्जर्वेशन के ऊपर बेस्ड है। वो तीन बच्चे हैं, तीन डिफरेंट हाइट के हैं, उनको एक बाउंड्री के उधर देखना है। इक्वलिटी तब होगा जब उन तीनों बच्चों के लिए सेम हाइट का प्लेटफॉर्म दे दिया, तो वो तीनों बच्चे डिफरेंट हाइट के हैं, छोटा वाला बच्चा तो नहीं देख पाएगा, राइट। इक्विलिटी तब होगा, इक्विटी तब होगा जब 1, 2, 3 बनाएंगे, जब ऐसा देंगे, मतलब बड़े वाले के लिए ऐसा और इसके लिए ऐसा। तो ये जरूरी है, तो हमें इक्विटी का इम्पोर्टेंस समझना पड़ेगा। इक्विटी पॉसिबल है सर इंडिया में? हो रहा है पॉसिबल, हो रहा है पॉसिबल एमएनसीज वगैरह में। सर ये गवर्नमेंट गिरने वाली है इसीलिए। सर डायवर्ट, आप मेरी पगार इस महीने की कटवा दोगे? सर एक तो मेरी सैलरी ले जाएंगे। सर एमएनसी में सर डाइवर्सिटी हायरिंग का बोल रहे हैं क्या सर? एमएनसीज में ये भी हो रहा है, इनफैक्ट एमएनसीज में आप देखो जो अप्रेजल होता है वो कंप्लीटली परफॉर्मेंस बेस्ड अप्रेजल होता है, आप देख रहे हो ना, तो ये सब कुछ सिस्टम। लेकिन सर जो वैकेंसी निकलती है गवर्नमेंट में या फिर एजुकेशन में, इसमें इक्विटी जरूरी है ना सर? आई डोंट वांट टू कमेंट बिकॉज़ आई एम गवर्नमेंट एंड आई डोंट वांट टू लूज माय जॉब। सर इधर तो बता सकते हैं ना। एनीवे, सो यू गॉट द आइडिया ऑफ इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी? यस। मैं बड़ा सिंपल तरीके से ही चीजों को कम्युनिकेट करता हूँ। तो मैंने अभी तक आप लोगों को इनोवेशंस के बारे में बता दिया, इन्वेंशन के बारे में बता दिया, आई थिंक सारे पॉलिसीज जो हैं उससे अवेयर कर दिया बातों बातों में, राइट। उसके अलावा मैंने बात किया इक्विटी, इक्वलिटी पर, इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी पर, ग्रासरूट्स इनोवेशंस पर। अब हम बात करते हैं एक सिंपल चीज पूछता हूँ आपसे, उसके बाद फिर आगे, ठीक है? ऐसे मैं क्यों ग्रास रूट्स इनोवेशंस पे और बात कर रहा हूँ? कोविड का समय था, राइट, कोविड-19 है ना, यू नो देयर वाज न्यूज़ सर्कुलेटिंग इन द न्यूज़पेपर,
अर्थ इज गेटिंग ब्यूटिफुल बिकॉज ऑफ लेस पॉल्यूशन. मतलब इंडस्ट्री शट डाउन थे राइट है ना, ट्रैफिक सब बंद था है ना सर, और उसके अलावा दुकानें बंद थी तो गाड़ियां भी बंद हुई सर. नहीं वर्क फ्रॉम होम भी था, मेरी शॉप नहीं बंद हुई सर क्योंकि हम लोग कोविड के ऊपर कुछ टेक्नोलॉजी पे भी काम कर रहे थे. सारे इंस्टीट्यूट बंद हो गए सर, इंस्टीट्यूट बंद नहीं हुई, टीचर के सारे सिस्टम. सर गवर्नमेंट एम्प्लॉय ऑन ड्यूटी थे सर. गवर्नमेंट को तो फायदा आया था, इसके अलावा सबको घाटा था. एनीवे हम क्या बात कर रहे हैं, कोविड पे कोविड सर है ना. तो कोविड में तो बड़ा न्यूज हो रहा था ना सर्कुलेट कि घर से हिमालय दिख गया. यस सर, बिहार कहाँ कहीं कहीं भी बहुत सारी चीज है ना सर. क्या पॉसिबल है क्या यार सब बंद करके और हम बैठ जाए और ये करें? नहीं हिमालय लेकिन हम देखे हैं सर. मधुबनी में राजनगर हमारा घर है. हाँ, और सुबह सुबह 4 बजे उठ जाए तो हिमालय दिखाई पड़े. मैं कह रहा हूँ ना कोविड में सर. नहीं फोटो तो है ना सर, शेयर कर दो. नहीं दिए तो ले लेंगे. नहीं उसमें कहते थे ना नीला आकाश भी दिख रहा है. वो तो सर, वो तो सर यहाँ से भी दिखता है. उसमें आता था न्यूज़ में क्या सब बंद करके पॉसिबल है? नहीं ना पॉसिबल है यार. तो उसके लिए अगर सपना दिखाना हो तो नीला आकाश जरूर दिखाई. टाइम क्या हुआ, बहुत सारी चीज कवर कर कौन बाड़ा हुआ सर. सर कितना एंजॉय हो रहा है इस बताइए ना सर, इससे अच्छा क्या है. टाइमिंग टाइम क्या हुआ, टाइम सर 1 बज गया सर. रिकॉर्ड कर रहे हो क्या? बहुत सारी पर जब बोलेंगे सर YouTube सर लाइव है. YouTube में लाइव आपकी तो हो गई इंडिया गवर्नमेंट तो पा रहे हैं सर. कमेंट्स भी आ रहे YouTube में सर. ऐसा कैसे वाले कमेंट्स है, कौन है ये? उसके बाद भी क्या क्या लिखा है लोगों ने सर? हमें तो दिखाई नहीं पड़ा, तो आप इधर देख रहे हैं सामने तो आप है. तो क्या बात कर रहा था मैं. हाँ एक चीज होती है इकोलॉजिकल बैलेंस. Yes, sir. और इकोनॉमिकल बैलेंस राइट. द वे यू नो वी आर गोइंग इनटू द डिफरेंट यू नो पेज यू नो डिफरेंट काइंड ऑफ रिवॉल्यूशन, चाहे इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन बोलो चाहे और भी रिवॉल्यूशन पे जो बातें चल रही है, बहुत सारी चीज़ों पे बातें चल रही है इस वर्ल्ड में. ग्रोथ की बात कर रहे हैं, डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, बट साथ साथ हमें ये भी ज़रूरी है कि हमारा जो इन्वायरमेंट है वो भी सस्टेन करना है बकायदा बराबर रूप से. एक सस्टेनेबिलिटी पे एक बड़ी अच्छी स्टोरी सुनाऊंगा आप लोगों को, यू विल एंजॉय दैट स्टोरी है ना. तो इसमें ही बातें चल रही है और हमें मेंटेन भी करना है इकोलॉजिकल बैलेंस भी और इकोनॉमिकल बैलेंस भी. और उसको मेंटेन करने में जो सबसे बड़ा रोल प्ले कर सकता है वो है ग्रास रूट्स इनोवेशन. इसमें मूवी बननी चाहिए. दिस कैन प्ले अ वेरी मच इंपॉर्टेंट रोल एक सस्टेनेबिलिटी पर. या फिर जो हम बात कर रहे हैं सस्टेनेबिलिटी क्या है, इस पे एनवायरनमेंट पे सस्टेनेबिलिटी क्या होता है आप लोग सभी को पता है. एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, यू विल एंजॉय दिस स्टोरी राइट. एक बार क्या हुआ कि एक बंदा रेगिस्तान में चला जा रहा था है ना, और चलते सर, उसके पास रेगिस्तान का पैरामीटर नहीं था. घूम रहा था वो रास्ता भटक गया. घूमने का भी जगह उसको रेगिस्तान ही मिला सर. घूमने के लिए सर अभी देखो घूमने वाले तो लोग टाइटेनिक का मलबा देखने चले जाते हैं. इसी को डूब गए 5 आदमी सर, गए देखने के लिए पैसा लगा के चले गए. वो रिसर्च कर सर, रिसर्च के लिए जाते वो बैड लक. बैड लक नहीं है वो, जबरदस्ती गए. अरे यार रिकॉर्ड मत करो यार. एनीवे मैं कहां था, राजस्थान में सर. देखो तीन चीजें होती है, मैं हमेशा हर जगह जाता हूँ तो एक बात करता हूँ. आज के जीवन में ताकत, तपस्या और त्याग, जिसके पास तीन त है ना उसके लिए तालियां बज सकती. नहीं नहीं बजेगा सर, डूब जाएगा वो तो पहले डूबा मत बजेगी, घाटा है उसमें. बताता हूँ सुनो, सस्टेनेबिलिटी का एक बड़ा अच्छा स्टोरी है ना. सस्टेनेबिलिटी आप लोगों को लगता हो कि आगे मैं अभी कवर करूंगा इंटरसेक्शन भी, डोंट वरी वी हैव टाइम राइट. यस सर, सेम टाइम बढ़ जाएगा टाइम सर, चिंता मत कीजिए. कोई दिक्कत नहीं. तो सस्टेनेबिलिटी की एक बड़ी अच्छी स्टोरी है और सामने ये रेडी है सर. वो बहुत पॉपुलर होने वाला है. तो देख रहे हो, वो भी हंस रहे होंगे.
एनीवे है ना, तो एक बार क्या हुआ कि एक बंदा वो डेजर्ट में जा रहा था, वो रास्ता भटक गया और उसके पास पानी जो था वो भी खत्म हो गया. अब वो प्यास से तड़प रहा था एंड ही वाज अबाउट टू डाई इफ ही विल नॉट गेट द वाटर. रेगिस्तान में तो ही होने वाला है सर, रेगिस्तान में पानी खोजे कहां से मिलने वाला है सर. एनीवे ठीक है, सो ही वाज अबाउट टू डाई राइट, सो ही वाज गोइंग एंड ही स्टार्टेड सर्चिंग फॉर वाटर. तो उसी तलाश में वो बस उसका स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका था. तो अचानक उसको एक हट दिखता है, एक झोपड़ी दिखता है एंड उसको विश्वास नहीं होता. वो सोचता है कि मिराज या हेलोसिनेशन कुछ ऐसा है. बट इन स्पाइट ऑफ दैट वो शरीर को खींचता हुआ उस झोपड़ी के करीब लेकर जाता है और वहाँ जाता है तो वाकई में वो रहता है ना. सब जाना पड़ता है कभी कभी सर, है ना. ठीक है, तो अंदर गया तो उसको लगा कि पानी मिल जाएगा राइट, ही विल गेट द वाटर एंड ही कैन यू नो. देन आफ्टर यू नो सीइंग हियर एंड देयर सडनली ही फाउंड वन हैंडपम्प इन द हाउस. तो वो हैंडपम्प देखता है वहाँ पे और बड़ा खुश हो जाता है. उसको लगता है कि अब तो पानी मैं पी लूँगा. इसकी गलत फहमी थी. तो ही स्टार्टेड पंपिंग दैट पंप, बट उससे पानी नहीं आया. सच्चाई है उसकी गलत फहमी थी राइट. तो हैंडपम्प उसको पूरा वो कर किया, पानी नहीं आया. उसके बाद ठीक है फिर से वो ट्राई किया, इधर उधर देखा तो उसको एक भरा हुआ पानी का बॉटल दिखता है ना, पानी का भरा हुआ बॉटल दिखता है. वो बॉटल का जो ढक्कन होता है बहुत टाइटली होता है क्योंकि एवोपरेशन से वो पानी ऊपर, तो इसके लिए उस किसी ने रख रखा होता है. तो होता ये कि वो जैसे ही वो ढक्कन खोलता है उसमें से एक पेपर निकल कर आता है और वो कहता है, उस पेपर में लिखा होता है कि व्हाट यू हैव टू डू, तुम्हारे जैसे और भी लोग आ सकते हैं, आप एक काम करो ये पानी को मत पियो. वो जो हैंडपम्प हैं, मैं क्यों ये बता रहा हूँ, सस्टेनेबिलिटी और इत्याग और नेक्स्ट जनरेशन, इससे बड़े सारे स्टोरी हो सक, बहुत सारे लर्निंग हैं आपको समझ लेना है. मैं ज़्यादा उस पर डिटेल नहीं बताऊँगा, बस मैं स्टोरी बताऊँगा आपको. तो ये स्टोरी आपको गूगल सर्च करोगे तो आई होप यू विल गेट दिस स्टोरी. सब मैं आंसर भी दे रहे हैं इसलिए ताकि समझ में आ जाएगा. ठीक है, तो मैं कहाँ था, हाँ तो वो उसमें लिखा होता है कि उसको एक तरफ तो वो प्यास से मर रहा है हाँ, और दूसरी तरफ वो दूसरे की प्यास बुझाने को सोच. अब ये वो जो मैंने एक वर्ड यूज किया था, किंग कर्तव्य मूढ़ता वाली एक वर्ड यूज की थी ना मैंने. ठीक है, क्या करे क्या ना स्थिति. उसके बाद सोचता है बस थोड़े समय, कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड सोचता है, आँख बंद करता है, फिर वो चल ले भाई देख लेते हैं. वो जाता है, ऑलरेडी वो ट्राई कर चुका है हैंडपम्प को पंप करके, उसे पानी नहीं निकल कर आया है ना. वो पंपिंग वो हैंडपम्प में पानी डालता है कंटिन्यूसली, वो पानी डालने के बाद वो कंटिन्यूसली हैंडपम्प को पंप करता है बट पानी शुरुआत में नहीं आता है. वो फ्रस्ट्रेट हो जाता है, वाट लगने वाली है. बट सडनली घर की आवाज़ आती है और पानी आ जाता है ना. अब ये स्टोरी से क्या लर्निंग है मैं ये आपको ऊपर छोड़ता हूँ. प्रयास करते रहिए, सक्सेस होंगे, यही तो लर्निंग हुआ सर. ये सस्टेनेबिलिटी बताता है, ये बताता है कि इस ढंग से आपको रिसोर्सेज को यूज करना है कि आगे आने वाली पीढ़ी भी उसका इस्तेमाल कर सके. बट एट द सेम टाइम आपके अंदर वो कंपेशन होनी चाहिए, आपके अंदर वो सेक्रीफाइस की फीलिंग होनी चाहिए, तभी आप कुछ कर सकते हो. बटोरने वाली नहीं होनी चाहिए. अरे आज हम लोग बात करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की, ठीक है और एक तरफ ये रेवड़ियां भी बट रही हैं. वो तो हमारा नेचुरल आदत है सर, कोई नया बात. एक देश डूब गया, बाजू वाला रेवड़ी के चक्कर में बर्बाद हो गया, पूरी खत्म हो गई. तो सस्टेनेबिलिटी वैसे नहीं अचीव होती है. सस्टेनेबिलिटी अचीव करने के लिए इनोवेशन, एजुकेशन, ये सब टूल्स हैं. आप हम जो यंग फोर्स हैं, ये सब टूल्स हैं. इसको लेवरेज करना है सस्टेनेबिलिटी अचीव करने के लिए, इसको लेवरेज करना है इंक्लूसिविटी को अचीव करने के लिए.
चलो एनीवे थोड़ा टेक्निकल भी बात कर लेते हैं, मतलब इस वीडियो में टेक्निकल बोल रहा हूँ। तो इनोवेशन पे जी बात करते हैं ना, तो जनरली दो तरीके के इनोवेशन होते हैं, वन इज अ इंक्रीमेंटल इनोवेशन एंड अदर इज अ रेडिकल इनोवेशन। रेडिकल क्या होता है, जो बिल्कुल नया कुछ डेवलप किया, कुछ नया बिल्कुल डेवलप किया, एंड द इंक्रीमेंटल जो है उसमें कुछ चेंजेस लेकर। मैं हमेशा ज़्यादातर स्कूल स्टूडेंट्स के साथ या डिग्री कॉलेजेस के बच्चों के साथ जब इंटरेक्ट करता हूँ, आप लोग तो बहुत टेक्निकल बच्चे हो है ना, इसलिए तो उनको मैं यही बताता हूँ कि अगर आपको इनोवेशन लेकर आना है तो एक सबसे महत्वपूर्ण जो आपके पास वीपन है इनोवेशन के लिए वो है ऑब्जर्वेशन। कीप ऑब्जर्विंग। ऑब्जर्व क्या क्या करना है, ऑब्जर्व करना है जो लोग आपके आसपास के जो ग्रास रूट्स के लोग हैं, चाहे वो प्लम्बर हो, चाहे वो फार्मर्स हो, चाहे वो मैकेनिक्स हो, चाहे वो इलेक्ट्रिशियन हो, या कोई भी जो आपके आसपास के लोग हैं वो जो काम कर रहे हैं, उनको ऑब्जर्व करो और देखो उनको कहाँ टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हो रहा है और उस प्रॉब्लम को जोट डाउन करो। और जोट डाउन करके जो मैंने टूल्स बताया था क्रिएटिविटी का, कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट, बताया ना कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट, राइट, बहुत सारे सॉल्यूशंस और उसके बाद एक स्पेसिफिक सॉल्यूशन, राइट, वो लेकर आओ। आप देखो कैसे कितना अच्छा इनोवेशंस कर सकते हैं। इसलिए तो इंडिया का जो पॉलिटिकल साइंस है, पॉलिटिक्स है, काफी अच्छा सर बहुत इंटरेस्ट ले रहे हैं है ना, एकदम साइलेंट मोड को थोड़ा सा इसमें ले आ रहे हैं जो एकदम तो कहां थे हम लोग, ऑब्जर्वेशन के ऊपर थे, राइट। ऑब्जर्वेशन आपको करना है, इस कमरे में जो भी चीज़ें रखी हैं आप उसको ऑब्जर्व करो और उसमें देखो कहाँ कुछ क्या इम्प्रूवमेंट कर सकते हो। हर चीज़ में स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट है यार, मैं बता रहा हूँ। थर्ड स्टैंडर्ड की स्टूडेंट एक है यूपी से, उसने एक इनोवेशन किया था शेयर के ऊपर, उसने ऑब्जर्व किया था, कोई बैठे हुए थे उसके घर में, दादाजी या कोई घर में, और बैठते बैठते अचानक उन्होंने क्या किया, उन्होंने शुरुआत में तो सीधे बैठे थे वो, I'm just making this session interesting, right? शुरुआत में तो ये बड़े सीधे बैठे थे, उसके बाद थोड़ी देर के बाद फिर ऐसे। सर हमारा कॉपी कर रहे हैं क्या? क्या नहीं नहीं कॉपी नहीं कर रहे। तो पोस्चर, उसने पोस्चर जो गलत हो रहा था, बच्ची ने, थर्ड स्टैंडर्ड की बच्ची ने पोस्चर गलत को ऑब्जर्व किया, एंड Then she came up with the idea of a posture correcting chair where she installed one sensor which generally senses the posture of the person or spinal cord का जो वो है उस alignment में है कि नहीं, and accordingly वो alarm कर देता था। एक छोटा सा innovation, but उसमें देखो अगर आपको वाकई में कुछ बेहतर innovation करने है ना, problem दो तरीके में होता है, एक है जिसको सभी लोग देख रहे हैं, सभी लोग उस पर काम कर रहे हैं, एक है पर उसको बहुत सारे लोग इग्नोर कर रहे हैं। आपको पता चल जाएगा, मैं बहुत सारे एग्जांपल्स दे सकता हूं, अभी इनोवेशंस के एग्जांपल में दिखाऊंगा आपको, है ना। तो ऑब्जर्वेशन बहुत जरूरी है, और ऑब्जर्वेशन के साथ जो सबसे बड़ा टूल्स है इनोवेशन का वो है कंपैशन। मैं हमेशा बात करता हूं संवेदना से सृजनशीलता। जब तक आप दूसरे को दर्द को अपना दर्द नहीं समझोगे, सही बात, तो सॉल्व कैसे करोगे। एक ऐड आता है ना टीवी पे, आप लोग अक्सर देखते हो, एक वायर का ऐड आता है, नॉट गोइंग टू दैट कंपनी हियर, बट एक वायर का ऐड आता है, बड़ा इंटरेस्टिंग ऐड है वो। उस वायर के ऐड में एक माँ खाना बना रही होती है और उनका हाथ जल जाता है और एक छोटा सा बच्चा वहां बैठा होता है, वो बच्चा उठता है, एक केबल को उठाता है और उसका एक चिमटा बनाता है और अपनी माँ को। So what drives him, right? This is compassion, right? अरे observation का तो इतना importance है, चाहे आप लोगों ने science में Archimedes principle पढ़ा हो, है ना? चाहे अगर you know the story behind X-ray, it was the result of observation. सर ऑब्जर्वेशन पढ़ते पढ़ते थक गए सर। ऑब्जर्वेशन जो है
इतना छोड़ी बन गया है सर कि दिमाग में कुछ रहता नहीं है। एक्चुअली दिक्कत क्या है ना सर, हम चीज़ों को क्या करते हैं एक बर्डन की तरह वो करते हैं। आप इसको इंटरेस्टिंग करो ना, लाचारी हो गया। क्या मैं बता रहा हूँ इसको दो तरीके से बताने के हैं। मैं बताने बैठ जाऊँ, चलो अब हम लोग बताते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल, हाँ तो ठीक है, ऐसा होता है आर्किमिडीज सोते भी देगा सर, जिसमें जो थ्योरी प्रिंसिपल है बता दिया आपने, उसके बाद हो गया। फिर उसकी स्टोरी बताओ क्या हुआ था। उसको राजा ने बोला था कि आपको जो वो क्राउन है, जो गोल्ड क्राउन उसको किसी ने गिफ्ट किया था या दिया था, उसकी प्योरिटी मेजर करनी थी, है ना, उसकी प्योरिटी मेजर करनी थी। और वो जो मैं बात कर रहा था ना ऑब्जर्वेशन, एक और चीज़ होता है क्वेश्चन, राइट, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो उसकी प्योरिटी मेजर करनी थी और वो सवाल उसके दिमाग में लगातार कौंध रहा था, चाहे वो खाना खाता था, चाहे वो सोता था, नहाते वक्त वो जस्ट बाथ टब में कूदता है नहाते वक्त, और जब वाटर डिस्प्लेस करता है उसी समय वो इरेका करता है और उसी समय उसको वो समझ में आ जाता है। या फिर आप बात करो विलियम रोंजन रे, आपको पता है रोंजन रे कौन है, अपर्णा, जो एक्सरे जो है ना, इट वॉज डिस्कवर्ड बाई हिम ओनली, ही वॉज वर्किंग इन द लैब और सडनली वो कैथोड रोड ट्यूब पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, है ना, सडनली उनको एक रे दिखता है बट ही वॉज नॉट अवेयर अबाउट द सोर्स। जैसे मैथमेटिक्स में हमें कुछ वैल्यू पता नहीं होता तो हम क्या बोलते हैं, इसको एक्स मान ले, तो उसको भी उन्होंने एक्स मान लिया रे को, तब से एक्सरे एक्सरे सब करते उसको वाइफ का एक्सरे था ना सर, वाइफ का हैंड था ना सर, हाँ वो कुछ ये ही राइट, मतलब ये सब सी जो भी है ये पढ़ा हुआ स्टोरी है मैं बता रहा हूँ। अब क्वेश्चन के ऊपर एक और बड़ा इंटरेस्टिंग स्टोरी है, सर ने वो सुना होगा, एक गूगल पे मैंने ये पढ़ा हुआ है, मैं उसको सोर्स को ऑथेंटिक नहीं मानता बट ये इंटरेस्टिंग है एंड आई वांट टू नरेट दिस स्टोरी। एक कंपनी है पॉन्टियक नाम की कंपनी है, कार बनाने वाली यूएस की, है ना, तो उसने एक बार एक गाड़ी बनाई, गाड़ी बना दी मार्केट में उतार दी। अब जैसे उसने मार्केट में उतारा सब कुछ ठीक चल रहा था, अचानक उस कंपनी के पास एक मेल आता है और मेल में आता है कि जब वो, याद है ना सर वो स्टोरी हमने वहां सुनाई थी कि जब वेनिला आइसक्रीम खाते हैं तो वो गाड़ी बंद हो जाती है, हाँ लेकिन जब मैं स्ट्रॉबेरी खाता हूँ तो वो गाड़ी बंद नहीं होती। अरे भाई अब ये मेल कंपनी वाले क्या इडियट है ये, परेशान कंपनी छोड़ दिया, इग्नोर कर दिया, पागल है इडियट है। फिर से उसने भेजा, डिस्पिरेशन है ना उसके अंदर ढूंढने की कोशिश, फिर से भेजना, सर ये फिर से यही हो रहा है, तो मैं जब जब वेनिला खाता हूँ बंद हो जाती है, चक्कर क्या है इसको, वेनिला के साथ दुश्मनी क्या है। काफी बार मेल किया उसने, तो अच्छा था ना सर, ऑफ होने का तरीका मिल गया था उसके पास, ऑन का भी तरीका मिल गया, ऑफ का भी मिल गया उसको। तो कंपनी वाले ने फिर भेजा, आप लोग एआई रोबोटिक्स जानते होंगे इसलिए मैं ज्यादा उसको नहीं करता। एआई अगर देखा जाए सिंपल टर्म में बोले तो एआई है दिमाग और रोबोट है ना बॉडी एक तरीके से। आजकल एआई के अंदर वो चाहे एल्गोरिदम की बात करें या इमेज प्रोसेसिंग की बात, ये सब थोड़ा बहुत मैं भी जानता हूँ। रोबोट में जनरली सेंसर ज्यादातर यूज करते थे, है ना, डिसीजन मेकिंग की जब बात करते तो हम लोग एआई रोबोटिक्स पे बात करते हैं, बिल्कुल है ना। मैं कहाँ था फिर भी, हाँ स्टोरी पे था ना। तो अब हुआ ये कि पॉन्टियक वाले परेशान, भेजे उन्होंने अपने रिसर्च टीम को, जा भाई देख ले चक्कर क्या है, ये वेनिला आइसक्रीम के कारण गाड़ी कैसे बंद होती है। उनका ये था, वो गए साथ में, एक दिन गए सच में बंद हो गई गाड़ी, फिर गए तीन दिन चार दिन, डेटा पूरा चक्कर गया है पूरा ऑब्जर्व किए फेनोमेनन को। तो ऑब्जर्व किए उसके बाद क्या हुआ, होता एक्चुअली क्या था मैं बता, बड़ा इंटरेस्टिंग होता ये था कि वेनिला आइसक्रीम जो था ना वो सबसे ज़्यादा बिकता था, तो मॉल के अंदर क्राउड नहीं हो वो मॉल के बाहर बिकता था, और स्ट्रॉबेरी जो है वो मॉल के अंदर बिकता था। तो जब वेनिला आइसक्रीम, जब कभी कभी घर देखोगे जब कुछ बाहर में सामान बिकता है तो गाड़ी ऐसे ही स्टार्ट करके और जाके हम लोग खरीद ले आते हैं, तो वही करता था, जब उसको वेनिला आइसक्रीम खाना होता था तो गाड़ी को स्टार्ट करके ही वो जाता था और वो वेनिला आइसक्रीम खरीद के लाता था, राइट। पर होता क्या था कि बहुत देर जब गाड़ी खड़ी होती थी तो उसका इंजन गर्म हो जाता था एंड बिकॉज ऑफ दैट वो इंजन लॉक हो जाता, और स्ट्रॉबेरी जब उसको खाने जाना होता था तो बकायदा उसको पार्किंग में रख के जाता था
अरे अंदर बिकता है ना, गायब हो गई. द क्वेश्चन वॉज अपसर्ड, बट उनको ये प्रॉब्लम पता चली ना कंपनी को. कहीं सर तो नहीं थे? ठीक है, नहीं सर तो नहीं. तो पानी पी लो मैं. हाँ सर, ऑप्शन नहीं बचा है सर. सर वो वनीला वाले कहीं सर तो नहीं थे? क्या सर, अब शांत हो चुकी है? अब शांत लग रहा है, हमको लग रहा है फिर से सर. टाइम क्या होगा सर? एक मिनट सर, टाइम मत. तो इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी, आई होप यू अंडरस्टूड व्हाट इज इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी, राइट? यू अंडरस्टूड डिस्कवरी आल्सो, है ना? कैसे कर सकते हैं इनोवेशंस, ग्रासरूट्स इनोवेशंस या इनोवेशंस, उसके बारे में भी आपको समझ में आ गया. ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन करना है आपको, हैपनिंग्स को, आपको लोगों को, जो चीजें रखी है और उसमें ढूंढना है कहां नेसेसिटी है या नीड्स है या कहां प्रॉब्लम्स है और उसको आपको एड्रेस करना है. एंड देन यू विल कम आउट विद अ लॉट ऑफ सॉल्यूशंस, लॉट ऑफ इनोवेशन. बट द थिंग इज दैट पहले आपको किस पे पहुंचना है? प्रॉब्लम्स के ऊपर पहुंचना है. पहले आपको आइडेंटिफाई क्या करना है? नीड्स आइडेंटिफाई करनी है, नेसेसिटी आइडेंटिफाई करनी है. देन यू कैन कम आउट विद अ डिफरेंट सॉल्यूशंस, राइट? अब डिफरेंट सॉल्यूशंस. और एक चीज और होती है इन्वेंशन या इनोवेशन के लिए, यू नो, आजकल सबसे बड़ा टाइम हो गया क्या? कितना देर बाकी बताओ सर? फ्यू मिनट्स सर. अरे 40 45 40 तक वी कैन एक्सटेंड सर. सर 10 मिनट्स. तो मैं वो लास्ट में कवर कर दूंगा, फिर आप लोगों को लगेगा वो. तो मैं कहां था? मैं कहां था बोलिए सर. नहीं, टॉपिक क्या बोल रहा था मैं सर? ग्रास रूट सर. हां, हाँ, मैं बात कर रहा था कि आपको आइडेंटिफाई करना है प्रॉब्लम्स को, नीड को या नेसेसिटी को, राइट? बाय थ्रू ऑब्जर्वेशन, राइट? फिर आपको डिफरेंट वो आता है, आ सकता है, ठीक है. देखो बहुत सारे इनोवेशंस हो रहे हैं वर्ल्ड इंडिया में, ग्रासरूट्स इनोवेशंस, और हमारा एक प्रोग्राम है उसके में हम लोग इनको एक्नॉलेज भी करते हैं, रिकॉग्नाइज भी करते हैं. हमारा राष्ट्रपति भवन के साथ एक प्रोग्राम होता है, बायनियल अवार्ड्स फंक्शन, जिसमें आप देख सकते हो कि कैसे राष्ट्रपति जी के साथ इन इनोवेटरों को इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है. ये कुछ अब एग्जांपल दिखाता हूँ आपको. अब कुछ ऐसे एग्जांपल्स हैं और कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसपे आप लोग भी उसमें कैसे अपने एक्सपर्टीज यूज करके और उसको बेहतर कर सकते हो, ये सब आप चल सकते हो. अब जैसे क्या है, ये एक मशीन है, मल्टीपर्पज फूड प्रोसेसिंग मशीन है, और ये जो गंदा कॉर्नर में खड़ा है दिस गाय, ये पता है रिक्शा कूलर है. आप सर्च करो गूगल पे धर्मवीर कंबोज, इज अ रिक्शा कूलर. ही वाज रिक्शा कूलर इन 1987 दिल्ली के तिलक बाजार में वो रिक्शा चलाता था. उसने एड्रेस किया एक प्रॉब्लम को और वो एक मशीन लेकर आया, मल्टीपर्पज फूड प्रोसेसिंग मशीन, जो प्रोसेस कर सकता है ओवर 100 ऑफ फॉरेस्ट प्रोड्यूस को. और उससे क्या क्या बनता है, कैंडी से लेकर जूस से लेकर तेल से लेकर साबुन से लेकर डिफरेंट प्रोडक्ट्स बन सकता है. बट इसमें एक लिमिटेशन ये है कि इसमें सबके रॉ प्रोडक्ट्स ही बन सकते हैं. आपको उसको आप फर्दर कैसे वैल्यू एड कर सकते हो उस पर आप सोच सकते हो. हमारे एक साइट में दिखाऊंगा अभी लास्ट में, जिसपे मिलियंस ऑफ इनोवेशन का डेटा बेस है, वहां पे आप देख लो, आपको सारे इनोवेशन के डिटेल उसको मिल जाएगा, ठीक है. In 1987, he was rickshaw puller in Delhi, and in 2014, he was a guest of President of India. एक फिल्म देखी आप लोगों ने, अवतार. देखिए राजेश खन्ना की फिल्म, कितने लोगों ने देखी है? How many of you have seen? Right. The film is based on innovation. एक इनोवेशन पे उसने ऑटोमोबाइल में एक इनोवेशन किया हुआ है, कैसे वो कहानी बढ़ती आगे और वो कैसे एक बड़ा एंटरप्रेनर बनता है. इनके बारे में भी सुना होगा, मिट्टी कुल. ही वॉज अ क्ले पोर्टर इन गुजरात. अब सर्च करना गूगल पे मिट्टी कुल, जिसके पास भी फोन होगा. इन्होंने मिट्टी का फ्रिज बनाया. ऐसे ऐसे ग्रास रूट इनोवेशन हो रहे हैं. ये एडजस्टेबल वॉकर है,
ये वॉकर है जिसका इस्तेमाल करके सीढ़ियों पे जाया जा सकता है। अब मैं फास्ट जा रहा हूँ, ठीक है, ये दिखाई दिया आपको। ये मैंने बताया था ना, ऑब्जर्व करना है लोगों को काम करते हुए, है ना। देखो एआई समझ में आ रहा है आप लोगों को, रोबोटिक्स समझ में आता है आप लोगों को, एयर रोबोटिक्स भी समझ में आता है, राइट। एक बॉटम अप होता है, एक टॉप डाउन होता है। अगर ये दोनों का फ्यूजन हो गए, और मैंने बात किया इंक्लूसिव टेक्नोलॉजी की, राइट, अगर हमको इंक्लूसिविटी की हम बात कर रहे हैं, तो इन दोनों का फ्यूजन बहुत जरूरी है। और इन दोनों का फ्यूजन ही जो है ना, वो एक ऐसा इनोवेशन डेवलप कर सकता है जो सोशली रेलेवेंट टेक्नोलॉजी है। अगर सोशली रेलेवेंट होगा तो वो एक्सेप्टेड, उसका एक्सेप्टेंस हाई होगा, राइट, उसका एक्सेप्टेंस हाई होगा। अब एआई के बारे में आप लोग सभी जानते हो, इसमें डिसीजन मेकिंग, ठीक है, लर्निंग और इन्हांस कर सकता है, ये जो डिसीजन मेकिंग और ये जो लर्निंग है, एआई का जो टेक्निक्स है, टूल्स है, ये सब सारा इन्हांस कर सकता है ग्रासरूट इनोवेशन प्रोसेस। फिर ग्रासरूट इनोवेटर को ये हेल्प भी कर सकता है, कॉम्प्लेक्स डेटा जो होते हैं उसको हेल्प कर सकता है, और कुछ ऐसे इंसाइट्स जनरेट कर सकता है ताकि उनके इनोवेशन को और बेहतर बनाया जा सके, ठीक है। ये सब आप देख सकते हो, ग्रासरूट इनोवेशन जो है वो एआई रोबोटिक्स को, एआई रोबोटिक्स जो है उसके डेवलपमेंट को इन्फ्लुएंस करता है। द रीजन इज दैट जो ग्रासरूट इनोवेशन की जब हम बात करते हैं तो उसके जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो लोकल कॉन्टेक्स्ट में होते हैं, उसके जो चैलेंजेज होते हैं वो लोकल कॉन्टेक्स्ट में होते हैं। या फिर जो रूरल, अगर मैं बात कर रहा हूँ, जो जो ग्रासरूट प्रॉब्लम्स की बात कर रहा हूँ उसकी बात कर रहे हैं, तो अगर हम लोग इसको इंटीग्रेट करते हैं तो ये टेक्नोलॉजी जो है वो मोर सोशली रेलेवेंट, अडेप्टेबल और रिस्पॉन्सिव हो सकती है। इसलिए इंटरसेक्शन बहुत जरूरी है। आगे इसमें बहुत सारे चैलेंजेज भी हैं, चैलेंजेज भी मैं आपको बताऊंगा, मेरे पास 10 मिनट और है, ठीक है। और तो और इससे क्या होगा, जो ग्रासरूट्स के जो लोग हैं उनको भी ऐसा लगेगा कि जो इनोवेशन इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं उस प्रोसेस में उनका भी एक इन्वॉल्वमेंट है। तो एआई रोबोटिक्स में, एआई रोबोटिक्स की जब हम बात करते हैं तो हमेशा एक ऐसी बात करते हैं कि एक कॉम्प्लेक्स एल्गोरिदम बना दिया, या इमेज प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं, या डेटा प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं, रोबोटिक साइंस वगैरह। कभी कभी ऐसा लगता है कि हवा वाली बात है, राइट, बहुत टिपिकल लगता है। वो ग्रासरूट्स वाले को क्या समझ में आ रहा है, वो तो क्या कर रहा है, वो बॉटम जो प्रॉब्लम उसको दिख रहा है उसको सॉल्व कर रहा है टेम्पररी। बट अगर हम इसको इनवाइट करते हैं तो सोचो उसका इनोवेशन और कितना बेहतर हो सकता है। जो मैं बात कर रहा था, ग्रासरूट्स इनोवेशन जो होते हैं वो थोड़े क्रूड होते हैं, बहुत ज्यादा प्रोडक्ट के फॉर्म में नहीं होते। तो हमको उसको उस लेवल तक लेकर जाना, और जहाँ आवश्यकता है एआई रोबोटिक्स की वहाँ पे, चाहे हेल्थ केयर में एआई रोबोटिक्स का बड़ा महत्वपूर्ण है, एआई रोबोटिक्स की बात करो, एजुकेशन में बात करो, एग्रीकल्चर में बात करो, मैं कुछ एग्जांपल्स भी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। चैलेंजेज है जिसमें टेक्निकल बैरियर्स की अगर बात करो, तो मैं जैसे बात कर रहा था, जो कॉम्प्लेक्सिटी है एआई का और रोबोटिक्स का, वो ग्रासरूट इनोवेटर्स को डिफिकल्ट करता है एंगेज होने में, क्योंकि उनको समझ नहीं आ रहा है ना कि क्या है ये, ठीक है। इस बैरियर को एड्रेस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, इसमें जैसे डेटा वगैरह बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, तो डेटा कंप्लायंसेस हो गया, डेटा सिक्योरिटी का इश्यूज हो गया, है ना। और तो और अगर मैं एआई रोबोटिक्स ले आऊंगा तो हो सकता है इम्प्लॉयमेंट भी इम्पैक्ट करे, क्योंकि जब एआई रोबोटिक्स ले आऊंगा तो चीजें ऑटोमेटेड हो जाएंगी, ऑटोमेटेड हो जाएगी तो मैन पावर कहीं ना कहीं हम कट डाउन करने का प्रयास करेंगे, तो इम्प्लॉयमेंट इश्यूज भी हो सकता है। और तीसरा, बहुत सारे रेगुलेटरी कंस्ट्रेंट है जिसके कारण ग्रासरूट इनोवेशन को बहुत डिफिकल्ट करता है इंगेज करना, पर अपॉर्चुनिटीज भी हैं। अगर एआई को इंटीग्रेट करेंगे हम ग्रासरूट से, तो जो लोकल प्रॉब्लम्स हैं, है ना, जो लोकल नॉलेज है उसको लेवरेज करके ग्लोबल लेवल पर हम ग्रासरूट के लिए सॉल्यूशंस डेवलप कर सकते हैं। मैंने जैसे बात किया, डिफरेंट स्टेक होल्डर्स, जितने भी इनोवेशन इकोसिस्टम में जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनका एक इंक्लूजन हो सकता है इसके अंदर। सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे जो बात कर रहे थे,
वो एक हो सकता है, तो ये सब अपॉर्चुनिटी है। तो आपको क्या करना है, इसको अगर हमको इंक्लूसिव करना है तो एक तो हमको पॉलिसीज में कुछ चेंजेस लाने पड़ेंगे, ठीक है, साथ साथ आपको जो ग्रास रूट इनोवेटर्स है थोड़ा उनको मेंटर करना पड़ेगा, आप लोगों को जो आप लोग रिसर्चर हो आप उनके साथ जाओ फील्ड में रहो, उनके साथ बैठ कर देखो वो किस तरीके से काम कर रहे हो, फिर अपना इनपुट्स दे सकते हो। बाकी ये सब चीज़ें तो हैं, ये मेरा एक पेपर अभी जस्ट इस पे आने वाला है, द इंटरसेक्शन ऑफ ग्रास रूट इनोवेशंस और इसके ऊपर इन्फॉर्म्ड प्रॉब्लम सॉल्विंग, तो आप देख सकते हो। Local knowledge can provide unique insights into the challenges that a community faces, informing the development of AI robotic solutions that are closely aligned with the community needs and priorities. Culturally appropriate design, अगर हम local knowledge को incorporate करेंगे design process में तो grassroots innovators जो है वो ensure कर सकता है कि AI solutions जो है वो culturally appropriate है। देखो अगर grassroots के साथ connect कर देंगे तो technology inclusive हो जाएगी, क्योंकि ये accept हो जाएगा हर सेक्टर। दिस इज व्हाट आई वांटेड टू से इन द एंड। बाकी ये सब चीजें तो है, अफोर्डेबल, अब मैं एक्सेसिबिलिटी की बात कर रहा था तो शायद अफोर्डेबल सॉल्यूशंस हम कुछ बना सके, एक्सेसिबिलिटी मतलब सबको एक्सेस हो सके और एम्पावरिंग यूजर जो डिफरेंट स्टेक होल्डर इन्वॉल्व होंगे तो इस ढंग से हम कर सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हैं ग्रास रूट इनोवेटर्स के भी, अब ये एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बिहार के एक अभिषेक भगत है, उन्होंने एक मशीन बनाई ऑटोमेटिक फूड मेकिंग मशीन जिसमें AI या रोबोटिक्स इन्वॉल्व है। ये मशीन क्या करता है कि जैसे घर में खाना बनाते हैं ना, मम्मी जैसे बनाती है ना खाना, तो इसमें केवल इनपुट करना होता है आपको जो भी इंग्रेडिएंट्स है उस चीज़ को, उसके बाद जैसे अगर आपको सब्जी जो मम्मी जिस तरह मान लो एक सब्जी बनाती है मम्मी दो लोगों के लिए, उसमें आधा चम्मच नमक डालती है, ठीक है, एक चम्मच हल्दी डालती है, एक दो चम्मच मिर्ची डालती है, या एक चम्मच आपको धनिया डालती है, गरम मसाला डालती है, मैं खाना बनाता हूँ इसीलिए बोलती हूँ, ठीक है, तो वो सब सारे चीज़ें आपको इसमें इनपुट करना, बॉक्स में चीज़ें रखेंगे, ऑटोमेटिकली वो प्रोसेस करेगा और वो सीधा उसमें डाल देगा और उस ढंग से वो स्टीयरिंग करता है। तो ये रोबो कुक करके है, आप सर्च कर लेना, एक ये टेक्नोलॉजी है। तो ये सब देखो कितना इम्पोर्टेंट है। फिर उसके बाद एक और टेक्नोलॉजी मैं आपको बस एंड कर रहा हूँ, एक ये ग्रीश भद्रकोन है, बोरवेल स्केनर है, ये एक ऐसा AI पावर डिवाइस है जो वाटर अवेलेबिलिटी को डेप्थ में मेजर कर सकता है। उससे क्या होता है कि कितने डेप्थ में आपको बोरवेल करना है, ठीक है, कितना इनफ्लो, और तो जो बोरिंग में मेनली ये काफ़ी हेल्प करता है। तो इस तरीके के बहुत सारे टेक्नोलॉजी हो सकता है कि इन्होंने बहुत ज़्यादा उस पर काम नहीं किया हो बट संभावनाएं बहुत ज़्यादा हो। तो आपको क्या करना है, एक साइट है इनोवेशन पोर्टल, आपको उस पर जाना है www.innovation.nif.org.in, वहाँ पर आपको बहुत सारे जो मैंने ग्रास रूट्स प्रोजेक्ट बोले वो आपको वहाँ पर मिलेंगे, आप उसमें अपना इनपुट वहाँ पे दे सकते हो। वहाँ पे आपको लगभग 1.15 लाख ग्रास रूट इनोवेशन और ट्रेडिशनल नॉलेज प्रैक्टिसेस के एंड डिफरेंट फील्ड के इनोवेशंस हैं, नॉट ओनली इंजीनियरिंग, यू कैन आल्सो गेट द इनोवेशंस इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर, ह्यूमन हेल्थ, डिफरेंट फील्ड इनोवेशंस यू कैन गेट, एंड फ्रॉम देयर यू कैन सी एंड व्हाट चेंजेस यू कैन ब्रिंग एंड इंटीग्रेट विद देम एंड देन वी कैन अचीव द इंक्लूसिविटी। थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग मी, and I hope you must have enjoyed my session, and please I request everyone to observe